हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बालाजी स्टडी क्लासेस। दोस्तों, आज हम आपके लिए वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक सभी माध्यमों में प्रकाश की चाल कितनी होती है, आज हम लोग उसके विषय में डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, इससे पहले मैंने कई इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों के लिए अपलोड कर दिए हैं, आप लोग जाके देख लीजिए उस प्लेलिस्ट में। ठीक है दोस्तों, बालाजी का जो आइकन दिखाई देगा उस पर आप क्लिक करिएगा तो आप मेरे चैनल पे पहुंच जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग को सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है दोस्तों, आप लोगों के लिए बेस्ट से बेस्ट मटेरियल, हैंडली मेड मटेरियल प्रोवाइड किया जा रहा है। दोस्तों पॉइंट टू पॉइंट हम लोग आज समझेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो 1 नंबर आपका, जो मैं ये वीडियो लाया हूँ तो ये इतना है कि आपको 1 नंबर पक्का मिल जाएगा। इसमें टोटल 6 पॉइंट है, इससे ज़्यादा इसमें एग्ज़ाम में कोई नहीं, मतलब है भी नहीं, होंगे तो मेरी नॉलेज में नहीं है। तो दोस्तों मैंने टोटल 6 पॉइंट गाइड किए हैं जो अधिकतर एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। ठीक है दोस्तों, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे एक टॉपिक, सेपरेट टॉपिक बना के मैंने अपलोड कर रहा हूँ दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें दोस्तों, सब्सक्राइब करें ताकि हम लोग मोटिवेट होते हैं। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट देखिए, कह रहा है निर्वात में प्रकाश की चाल। दोस्तों निर्वात में प्रकाश की चाल कहें चाहे वायु में प्रकाश की चाल कहें, होता समान है। तो इसका मान आपको पता ही होगा, 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। ठीक है दोस्तों, 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। चलिए आगे चलते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं हम लोग। अगला पॉइंट कह रहा है पानी में प्रकाश की चाल कितनी होती है। तो दोस्तों पानी में प्रकाश की चाल जो होती है वो 2.25 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। ठीक है दोस्तों, 2 पॉइंट आपके क्लियर हो गए हैं। आप तीसरे पॉइंट पर बढ़ते हैं। तीसरा पॉइंट कह रहा है कांच में प्रकाश की चाल कितनी होती है। तो दोस्तों जो कांच में जो प्रकाश की चाल होती है वो 2 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो इसको नोट्स बनाते चलिएगा, वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट पे पॉइंट नंबर 4 है तालपीन का तेल में प्रकाश की चाल कितनी होती है। तो दोस्तों तालपीन का जो तेल है में इसमें प्रकाश की चाल जो होती है वो 2.04 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड होती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यानी तालपीन का तेल में प्रकाश की चाल कितनी होती है, 2.04 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। अब बात करें हम रॉक साल्ट और नायलॉन। ठीक है दोस्तों, रॉक साल्ट में प्रकाश की चाल 1.96 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। अगर हम बात करें नायलॉन की तो नायलॉन में भी सेम होता है, 1.96 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। यानी रॉक साल्ट और नायलॉन में जो प्रकाश की चाल होती है वो समान होती है। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो अगर पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करिए। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ, और अधिकतर इस एग्ज़ाम में, मतलब अधिकतर आरआरबी ग्रुप डी है, आरआरसी ग्रुप डी, आरआरबी एनटीपीसी में पूछ लिए सकते हैं। फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब, और अधिक से अधिक शेयर, अधिक से अधिक सब्सक्राइब, अधिक से अधिक लाइक, कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू वेरी मच दोस्तों।